रेगिस्तान की तेज गर्मी में 5 मजेदार पंछी उड़ते उड़ते थक गए। अचानक उन्हें एक सूखा खेत दिखा, जिसमें बीच में अकेला बैंगन पड़ा था। बैंगन बेचारा प्यास से मुरझाया हुआ था। पांचों पंछी आपस में बोले, चलो इसे थोड़ा पानी पिला देते हैं, मजा भी आएगा। एक पंछी पानी की बोतल ले आया, दूसरा फुहार की तरह छिड़कने लगा, तीसरा बैंगन को पंखों से हवा देने लगा, चौथा फोटो लेने लगा और पांचवा बोला, अरे बैंगन भाई, वीआईपी ट्रीटमेंट कैसा लग रहा? बैंगन